नमस्कार स्टूडेंट्स, मैं डॉक्टर संजय खाकिन। आज आप लोगों के लिए मेरे यूट्यूब चैनल इजी इंजीनियरिंग कॉन्सेप्ट में एक नया कंप्यूटर नेटवर्क का लेक्चर लेके आया हूँ। लास्ट लेक्चर में हमने क्लासिफिकेशन ऑफ ट्रांसमिशन मीडिया के बारे में बात किया था। इस लेक्चर में हम क्लासिफिकेशन ऑफ ट्रांसमिशन मीडिया के बारे में डिटेल डिस्कशन करेंगे कि ट्रांसमिशन मीडिया क्या होता है, किस तरीके से हम इसको क्लासिफाई करते हैं, क्या क्या चीज़ें होती हैं, उन सारी चीज़ों के बारे में हम देखेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं ट्रांसमिशन मीडिया की। ट्रांसमिशन मीडिया दो तरीके का होता है, वन इज गाइडेड मीडिया, अनदर वन इज अनगाइडेड मीडिया। गाइडेड मीडिया 3 टाइप्स का होता है। कौन कौन सा होता है? एक होता है कोएक्सियल, फाइबर ऑप्टिक्स और ट्विस्टेड पेयर। और अनगाइडेड मीडिया भी 3 टाइप्स का होता है। एक होता है रेडियो वेव्स, दूसरा होता है माइक्रोवेव्स और तीसरा होता है इंफ्रारेड। कौन सा होता है? इंफ्रारेड। दूसरी बात मैं बात करूं इसमें, तो कोएक्सियल केबल 2 तरीके का होता है। एक होता है बेसबैंड, एक होता है ब्रॉडबैंड। और ट्विस्टेड पेयर केबल भी 2 तरीके की होते हैं। एक होता है अनशील्डेड, एक होता है शील्डेड पेयर, एक होता है शील्डेड। तो इन सारी चीज़ों के बारे में हम ट्रांसमिशन मीडिया के बारे में बात करेंगे, किस तरीके से क्लासीफाई हो रहा है। 2 तरीके से, गाइडेड और अनगाइडेड मीडिया। गाइडेड में कोएक्सियल, फाइबर ऑप्टिक्स और ट्विस्टेड पेयर्स के बारे में बात करेंगे। अनगाइडेड में रेडियो वेव्स, माइक्रोवेव्स और इंफ्रारेड के बारे में बात करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं गाइडेड मीडिया की। गाइडेड मीडिया की जब हम बात करेंगे तो क्या होता है गाइडेड मीडिया? इट इज आल्सो रेफर्ड टू एज वाइड और बाउंडेड ट्रांसमिशन मीडिया। सिग्नल बीइंग द ट्रांसमिटेड आर डायरेक्टेड एंड द कन्फर्म्ड इन द नैरो पाथवे बाय यूजिंग द फिजिकल लिंक्स। कौन कौन सा फीचर्स होता है? हाई स्पीड और सिक्योर। कौन कौन सा होता है? हाई स्पीड एंड सिक्योर होता है। दूसरी चीज जब हम बात करेंगे इसी के अंदर, तो इसकी कुछ चीजें और होती हैं। वो कौन कौन सी होती हैं? इसके अंदर होता है यूज्ड फॉर द कंपेरेटिवली शॉर्ट डिस्टेंस। इसको हम हमेशा शॉर्ट डिस्टेंस, सेंडर से रिसीवर के बीच में जो शॉर्ट डिस्टेंस होती है उसके लिए हम इसको यूज में लेते हैं। नेक्स्ट हमारा है 3 तरीके का होता है। एक होता है ट्विस्टेड पेयर केबल। ट्विस्टेड पेयर केबल के अंदर क्या होता है? इट कंसिस्ट ऑफ 2 सेपरेटली इंसुलेटेड कंडक्टर वायर। ये आपका एक ट्विस्टेड पेयर केबल का है, जो इसके अंदर इंसुलेटेड वायर्स है, जो एक कॉपर वायर्स का काम करता है। वायर wound about each other get generally several such pair are bonded together in a proactive sheet. They are the most widely used transmission media. Twisted pair is of 2 types. One is unshielded twisted pair. Unshielded twisted pair क्या होता है? UTP. UTP consists of 2 insulated copper wire twisted around one another. This type of cable has the ability to block interference and does not depends on the physical shielded for this purpose. It is used for the telephonic applications. It is used for the telephonic application. ये टेलीफोन लाइंस के अंदर यूज में लिया जाता है। इसका एडवांटेज क्या होता है? फर्स्ट होता है लीस्ट एक्सपेंसिव, इजी टू इंस्टॉल, हाई स्पीड कैपेसिटी। डिसएडवांटेज भी होता है, इसका होता है सस्पेक्टेबल टू एक्सटर्नल इंफरेंस, लोअर कैपेसिटी एंड परफॉर्मेंस इन कंपैरिजन टू एसटीपी। एक होता है शॉर्ट डिस्टेंस ट्रांसमिशन ड्यू टू एल्टीट्यूशन। नेक्स्ट हम बात करते हैं एप्लीकेशंस की। इसके अंदर एप्लीकेशंस कौन कौन सी होती है? यूज्ड इन द टेलीफोन कनेक्शन एंड लैंड नेटवर्क। ये टेलीफोन कनेक्शन और लोकल एरिया नेटवर्क्स के अंदर यूज किया जाता है। नेक्स्ट होता है हमारा शील्डेड पेयर, जिसको एसटीपी बोलते हैं, शील्डेड ट्विस्टेड पेयर। दिस टाइप ऑफ केबल कंसिस्ट ऑफ द स्पेशल जैकेट, ए कॉपर ब्रिड कवरिंग और ए फॉयल शील्डेड
to block external interference. It is used in fast data rate, Ethernet, and in voice and data channel of telephone lines. इसके अंदर क्या होता है, शील्डेड ट्विस्टेड पेयर के अंदर 3 लेयर्स होती हैं, ए 1 2 और एक इसके अंदर जो कोटिंग होता है जिसके अंदर ये कॉपर वायर्स यूज होते हैं। इसका एडवांटेज क्या क्या होता है उसके बारे में हम बात करेंगे। शील्डेड ट्विस्टेड पेयर केबल का एडवांटेज क्या होता है, इसका सबसे बड़ा एडवांटेज एक तो ये होता है कि ये बेटर परफॉर्मेंस देता है, बेटर परफॉर्मेंस एट ए हायर डेटा रेट इन कंपेरिजन टू यूटीपी। एक होता है एलिमिनेट्स द क्रॉसटॉक, नेक्स्ट होता है कंपेरेटिवली फास्टर होता है। डिसएडवांटेज की बात करता हूं मैं, तो डिसएडवांटेज में क्या होता है, कंपेरेटिवली डिफिकल्ट टू इंस्टॉल एंड मैन्युफैक्चर। नेक्स्ट होता है मोर एक्सपेंसिव, एक होता है बल्कि। दूसरी हम बात करते हैं तो एप्लीकेशंस की बात करते हैं। द शील्डेड ट्विस्टेड पेयर टाइप ऑफ केबल इज मोस्ट फ्रिक्वेंटली यूज्ड इन एक्सट्रीमली cold climate where the additional layer of the outer covering makes it perfect withstanding such the temperature or for the shielding the interior components. एक होता है कोएक्सियल केबल। कोएक्सियल केबल का काम क्या होता है, कोएक्सियल केबल के अंदर होता है कि इसमें 1 2 3 4 5 लेयर्स होती हैं, जिसमें पहला क्या होता है प्लास्टिक कवर होता है, फिर इंसुलेटर होता है, फिर आउटर कंडक्टर शील्ड होता है, इंसुलेटर होता है, फिर इनर कंडक्टर होता है। इसके अंदर अलग अलग इसकी बहुत ज़्यादा कैपेसिटी होती है। इट हैज़ एन आउटर प्लास्टिक कवरिंग कंटेनिंग एन इंसुलेशन लेयर मेड बाय द पीवीसी और टेफ्लॉन एंड 2 पैरेलल कंडक्टर्स ईच हैविंग ए सेपरेट इंसुलेटेड प्रोटेक्शन कवर. The coaxial cable transmits the information in 2 modules: baseband module, detected cable bandwidth, or broadband module, cable bandwidth is split into separate range cable TV and analog television networks. Widely used the coaxial cables. दूसरी चीज हम बात करते हैं एडवांटेज की। एडवांटेज की जब हम बात करते हैं तो फर्स्ट क्या होता है, हाई बैंडविड्थ, बेटर नॉइस इम्यूनिटी, इजी टू इंस्टॉल एंड एक्सपेंड और इनएक्सपेंसिव। डिसएडवांटेज इसका सिर्फ एक होता है, सिंगल केबल फेलियर कैन डिस्प्यूट द इंटायर नेटवर्क। अगर किसी भी नेटवर्क के अंदर उसकी केबल फेल हो जाती है तो पूरा नेटवर्क डाउन हो जाता है। इस कौन कौन से एप्लीकेशंस में यूज होता है, एक होता है रेडियो फ्रिक्वेंसी सिग्नल्स में इसका यूटिलाइजेशन होता है, आर सेंट ओवर द कोएक्सियल वायर. It can be used for the cable television signal distribution, digital audio, computer network connections like Ethernet, and feed line that connect radio transmitters and receiver to the antennas. Next होता है ऑप्टिकल फाइबर केबल्स। ऑप्टिकल फाइबर केबल्स की बात करते हैं तो जनरली ये टेलीफोन लाइंस में काम में लिया जाता है। It use the concept of reflection of light through a core made up of glass or plastic. The core is surrounded by a less dense glass or plastic covering called the cladding. It is used for the transmission of large volume of the data. Large volume of data. दूसरी चीज की हम बात करें तो द केबल कैन बी अनडायरेक्शनल और बाईडायरेक्शनल. द WDM wavelength division multiplexer supports 2 modules, namely undirectional and bidirectional modules. जिसके अंदर कौन कौन सा होता है, ये एक होता है जिसको आउटर जैकेट बोला जाता है, ये इसका ये अंदर कोटिंग होती है जिसको लॉस बफर बोला जाता है, और लास्ट का ये होता है इसको क्लेडिंग बोला जाता है, और इसके आगे जो दिखाई देता है इसको फाइबर कोर बोला जाता है. इसके क्या क्या एडवांटेज होते हैं, इसका फर्स्ट एडवांटेज होता है इंक्रीज्ड कैपेसिटी एंड बैंडविड्थ, लाइट वेट,
लेस सिग्नल अटेंशन, एक इम्यूनिटी टू इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंफ्लुएंस, रेजिस्टेंस टू कोरस मटेरियल। एक डिसएडवांटेज क्या होता है, डिफिकल्ट टू इंस्टॉल एंड मेंटेन, हाई कॉस्ट। एक होता है फ्रेगिल। इसकी एप्लीकेशंस कौन कौन सी होती हैं, रेडियो फ्रीक्वेंसी सिग्नल आर सेंट ओवर द कोएक्सियल वायर, इट कैन बी यूज्ड फॉर द केबल टेलीविजन सिग्नल डिस्ट्रीब्यूशन, डिजिटल ऑडियो, कंप्यूटर नेटवर्क connections like Ethernet and feed lines the connected radio transmitter and receiver to their attentions। अब इसके अंदर कुछ चीजें होती हैं, कौन कौन सी, स्ट्रिप लाइन होता है, माइक्रो स्ट्रिप लाइन होता है, ये दोनों की दोनों चीजें होती हैं। अब हम बात करते हैं अनगाइडेड मीडिया की। अनगाइडेड मीडिया के अंदर अलग अलग तरीके से होते हैं। It is also referred to as the wireless or unbounded transmission media. No physical medium is required for the transmission of electromagnetic signals. इसके फीचर्स कौन कौन से होते हैं, फर्स्ट द सिग्नल इज ब्रॉडकास्ट थ्रू एयर, लेस सिक्योर, ये हमेशा ब्रॉडकास्ट सिग्नल्स एयर के थ्रू होता है और एक इसमें सिक्योरिटी का बड़ा बिग इश्यू होता है। दूसरी चीज जब हम बात करें, नेक्स्ट होता है यूज्ड फॉर द लार्ज डिस्टेंस, इसको हम लार्ज डिस्टेंस के लिए यूज लेते हैं। ये तीन तरीके का होता है, एक होता है रेडियो वेव, एक होता है माइक्रोवेव, एक होता है इंफ्रारेड। तो फर्स्ट रेडियो वेव के बारे में बात करते हैं हम। दीज आर इजी टू जनरेट एंड कैन पेनिट्रेट थ्रू द बिल्डिंग, द सेंडिंग एंड रिसीविंग antenna need not be elected frequency range 3 kilohertz to 1 gigahertz AM and frequency modulation radios and cordless phone use radio wave for the transmission। ये इसके अंदर होता है, एक होता है ट्रांसमीटर होता है, ये एंटीना होता है इसका, दूसरा एक रिसीवर होता है, उससे पहले भी एक एंटीना होता है, और ये इसके अंदर बीच में जितनी भी ये वेव्स जनरेट होती हैं इसको हम बोलते हैं रेडियो वेव्स बोला जाता है। दूसरा होता है माइक्रोवेव। माइक्रोवेव के अंदर जब मैं बात करूं तो माइक्रोवेव क्या होता है कि सबसे पहले हम बात करते हैं तो इसके अंदर ये एक होता है बेस बैंड सिग्नल होता है, जिसके अंदर मॉड्यूलर की बात करते हैं, मॉड्यूलर लगे रहते हैं। उसके बाद में अप कन्वर्टर होते हैं, उसके बाद में पावर डिवाइड होता है, फिर HPA होता है, और लास्ट में हम पावर कंबाइन करते हैं और BP फिल्टर लगा रहता है और फाइनल नेटवर्क रिसीवर के पास में पहुंच जाता है। इट इज ए लाइन ऑफ द सीन ट्रांसमिशन, द सेंडिंग एंड रिसीविंग एंटीनाज नीड टू बी प्रॉपरली एलिगेटेड विथ ईच अदर, द डिस्टेंस कवर्ड बाय द सिग्नल इज directly proportional to the height of the antenna, frequency range 1 gigahertz to 300 gigahertz. These are majorly used for the mobile phone communication and television distributions. एक होता है इंफ्रारेड। इंफ्रारेड का क्या काम होता है, इंफ्रारेड वेव आर यूज्ड फॉर द वेरी शॉर्ट डिस्टेंस कम्युनिकेशन। इंफ्रारेड वेव्स बहुत कम डिस्टेंस के बीच में सेंडर से रिसीवर के बीच में कम्युनिकेशन मीडियम का काम करता है। दे कैन नॉट पेनिट्रेट थ्रू द ऑब्जेक्ट क्लास, दिस प्रिवेंट इंफ्लुएंस बिटवीन द सिस्टम, फ्रीक्वेंसी रेंज इज 300 GHz to 400 THz। इट इज यूज्ड इन टीवी रिमोट्स, वायरलेस माउस, कीबोर्ड एंड प्रिंटर्स। ये सारी की सारी चीजें होती हैं आपकी इंफ्रारेड्स के बारे में। अब इन सारी चीजों के बारे में बात करेंगे तो इंफ्रारेड्स जो वेव होता है वो किस तरीके से होता है, ये कि एक टेलीविजन लगा हुआ है तो टेलीविजन की वेव्स इंफ्रारेड रेडियो स्टेशंस जो सिग्नल्स होते हैं उनका रिमोट होता है उसके थ्रू, ये सारा का सारा इसका प्रोसेस होता है। तो दोस्तों ये था हमारा ट्रांसमिशन मीडिया के बारे में, क्लासिफिकेशन ऑफ ट्रांसमिशन मीडिया।
अगर मेरा लेक्चर आपको अच्छा लगा है तो आप लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। और अगर समझ में नहीं आया तो आप इसको बार बार फॉरवर्ड करके देख सकते हैं। नमस्कार।